जय हिंद दोस्तों, स्वागत है तमारू एशियाना सौथी मोटा शिप ब्रेकिंग यार्ड अलंगनी अंदर। हूँ छूँ आपनो मित्र मुकेश और तमे जोई रह्या छो हमारी चैनल मुकेश। दोस्तों अलंग एक बहुत बड़ा सेकंड सेल मार्केट है। अलंग पूरा 12 से लेके 15 किलोमीटर के अंदर फैला हुआ है। दोस्तों अलंग सेकंड हैंड मार्केट में आपको शिप में से निकलने वाली हर एक ओरिजिनल चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएगी। दोस्तों आज हम ऐसे ही एक प्लॉट पे आए हैं जहाँ पे आपको टोटली शिप में से निकलने वाली सेकंड हैंड चीज़ मिलेगी। दोस्तों आज हम जो प्लॉट पे आए हैं वो प्लॉट का नाम है हार्दिक ट्रेडर्स, प्लॉट नंबर 2290। दोस्तों यहाँ की बात करें तो यहाँ पे आपको फ्रिज, वॉशिंग मशीन, लॉन्ड्री, क्रॉकरी, टीवी, ऑल इलेक्ट्रिक आइटम यहाँ पे आपको मिलेगी और स्क्रैप की आइटम भी यहाँ पे मिलेगी। दोस्तों इस प्लॉट के एड्रेस की बात करें तो ये प्लॉट आया है अलंग शिप ब्रेकिंग यार्ड रोड ऑपोजिट GPL के एग्जैक्ट बगल में, प्लॉट नंबर 2290 एट डिस्ट्रिक्ट भावनगर, पिन कोड है 364150। तो दोस्तों अब इस प्लॉट की ज़्यादा जानकारी के लिए हम प्लॉट के अंदर जाएंगे और प्लॉट के ऑनर से हम इसके बारे में ज़्यादा जानकारी लेंगे। दोस्तों एक और बात, आप हमारे वीडियो को लाइक नहीं करते हो। दोस्तों हम इतनी इन्फॉर्मेशन आपको देते हैं वो भी फ्री में, हम आपके मोबाइल तक हमारी ये अलग की इन्फॉर्मेशन भेजते हैं। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको अगर अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों अगर आप अपने किसी भी छोटे बड़े बिजनेस को यूट्यूब के माध्यम से प्रमोट करना चाहते हो तो आज ही हमें यूट्यूब के माध्यम से हम 1 लाख से भी ज़्यादा व्यक्ति तक आपके बिजनेस को पहुंचाएंगे। चलिए दोस्तों चलते हैं प्लॉट के अंदर।
प्लॉट के अंदर आ चुके हैं और आप देख सकते हो इस प्लॉट में विशाल रेंज में आपको वॉशिंग मशीन, रेफ्रिजरेटर और जिम के बहुत सारी आइटम आपको यहाँ पे मिलने वाली है। दोस्तों इस सभी आइटम की रेट की बात करें तो सभी आइटम का अलग अलग रेट रहता है। यहाँ पे आपको वॉशिंग मशीन है वो नीची रेंज में 5,000 से लेके आपको यहाँ 35 या 40,000 तक का वॉशिंग मशीन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और रेफ्रिजरेटर की बात करें तो यहाँ 3,3500 से लेके आपको 25 या 30,000 तक रेफ्रिजरेटर भी मिल जाएगा। और आगे मैं आपको दिखाता हूँ जिम की बहुत सारी आइटम है, आप देख सकते हो। ये टोटली जो निकली हुई टोटली शिप में से निकली हुई ओरिजिनल आइटम है, आप देख सकते हो। जिम की बड़ी बड़ी मशीनें यहाँ पे पड़ी है, छोटी बड़ी मशीन सब आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और एक चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगा कि बाजार से बहुत ही सस्ते रेट में आपको यहाँ पे ये आइटम मिलने वाली है। जो आइटम बाजार में 25 या 35,000 में मिलेगी वही आइटम आपको यहाँ 10 या 15,000 में 100% मिल जाएगी। और शिप की ओरिजिनल चीज़ रहेगी। आपको मालूम है कि शिप की ओरिजिनल चीज़ हमेशा मजबूताई में बहुत ही ज़बरदस्त रहती है। आप देख सकते हो जिम की बहुत सारी आइटम है और सामने भी वॉशिंग मशीन की भी बहुत सारी रेंज आपको दिख रही है। दोस्तों यहाँ भी छोटे मोटे इंस्ट्रूमेंट पड़े हैं जिनके, आप देख सकते हो। यहाँ भी बहुत सारे छोटे मोटे इंस्ट्रूमेंट है यहाँ पे। ये इसके भी रेट किलो के हिसाब से या नंग के या पीस के हिसाब से रहता है। तो अगर जिम के इंस्ट्रूमेंट में वॉकर की बात करें तो यहाँ पे आपको 20,000 से लेके 30,000 35,000 तक का वॉकर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। फिर उसकी क्वालिटी के हिसाब से इसका रेट रहेगा। और आप देख सकते हो मेरे आगे थोड़ा आगे आएंगे तो आपको जिम की जो साइकिल है देख रहे हो, बहुत ही बढ़िया और ओरिजिनल शिप की ओरिजिनल चीज़ें ये आपको यहाँ पे 7,000 8,000 फिर क्वालिटी उसके हिसाब से आपको यहाँ पे ये साइकिल भी मिल जाएगी। और बहुत सारी जो परचूरण चीज़ें, जो छोटी मोटी चीज़ें वो भी आपको यहाँ शिप में से जो ओरिजिनल चीज़ें वो आपको यहाँ पे मिलने वाली है। देख सकते हो दोस्तों बहुत सारी आइटम यहाँ पे जिम की आपको मिलेगी। और आगे चलेंगे तो आपको यहाँ पे विशाल रेंज में आपको ये जो वॉशिंग मशीन है वो भी आपको दिख जाएंगे। देख सकते हो बहुत ही बढ़िया रेंज है यहाँ पे। इसकी रेट की बात करें तो आपको यहाँ पे ये तो 5,000 6,000 7,000 से लेके 12-15,000 तक की ये वॉशिंग मशीन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और इसके आगे थोड़ा जाएंगे तो आपको मिल जाएगी डस्टबिन, जो बहुत ही मजबूताई वाली और सबसे बेस्ट डस्टबिन है। इसकी रेट की बात करें 100 रुपये से लेके 500 रुपये तक की डस्टबिन आपको ये हार्दिक ट्रेडर्स में आपको मिल जाएगी। देख सकते हो कलर वाइज डस्टबिन है, सब अलग अलग छोटी मोटी डस्टबिन के हिसाब से इसका रेट रहेगा। छोटी रहेगा तो कम रहेगा और बड़ी डस्टबिन रहेगी तो उसको 500 550 या 450 के हिसाब से इसका रेट रहता है। एक सेकेंड हैंड प्लॉट जो हार्दिक ट्रेडर्स की हमने मुलाकात ली। हार्दिक ट्रेडर्स में मिलने वाली हर आइटम के बारे में मैंने आपको विगतवार बताया है, जैसे कि रेफ्रिजरेटर है, वॉशिंग मशीन है और जिम की इंस्ट्रूमेंट है, सभी के बारे में हम आपको डिटेल से बताइए दोस्तों। और मैं आपको इसका टाइमिंग और कॉलिंग टाइमिंग दोनों भी बता देता हूँ। दोस्तों आप कभी भी अलंग आए तो ये प्लॉट की विजिट का टाइम रहेगा सुबह 9 से शाम को 6 बजे तक। और कॉलिंग का टाइम भी मैं आपको बता दूँ, कॉलिंग भी आप सुबह 10 से लेकर शाम को 6 बजे तक कभी भी आप हार्दिक ट्रेडर्स के ओनर को कभी भी कॉल कर सकते हो और टोटली इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। क्योंकि दोस्तों मैं वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकता हूँ क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, आपको मजा नहीं आएगा। तो दोस्तों कभी भी आप अलंग की विजिट लो तो हार्दिक ट्रेडर्स की मुलाकात ले सकते हो। यहाँ पे आपको टोटल इलेक्ट्रिक आइटम, फ्रिज, वॉशिंग मशीन और जिम की आइटम, ये सभी आइटम आपको यहाँ पे मिलने वाली। तो दोस्तों हमारा ये हार्दिक ट्रेडर्स का व्लॉग आपको कैसा लगा ये हमें वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा। अगर हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना मिले। तो दोस्तों ऐसे ही एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, ऐसे ही अलग के इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ एक बार फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय मोगल, जय माता जी, जय हिंद।